देखिए, ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल जब चलता है, दो प्रोमिनेंट साउंड सुनाई देता है, प्रोड्यूस होता है, दो साउंड जो स्टेथोस्कोप से सुनाई देगा। तो फर्स्ट हार्ट साउंड को एलयूबी लब बोलते हैं, जो कब क्रिएट होता है, जब क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व। ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व कहाँ प्रेजेंट होते हैं? यहाँ देखिए, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व आर्टरी या वेंट्रिकल का बीच में प्रेजेंट होता है। सेकेंड साउंड जो होता है वो क्लोजर ऑफ द सेमिलुनर वाल्व होता है, जिसको हम डब DUB डब बोलते हैं। वो सेमिलुनर वाल्व कहाँ प्रेजेंट होते हैं? देखिए, ये जो है आवर्टा, यहाँ पर है आवर्टा एंड पल्मोनरी आर्टरी जो है, ये दोनों में सेमिलुनर वाल्व प्रेजेंट होता है। तो दोनों साउंड लब एंड डब साउंड होता है, प्रोड्यूस होता है कार्डियक साइकिल में, हार्ट में।